ये है फरुखाबाद का नमकीन बजार, डाल मोट, सेम के बीच से है जिसकी पहचान, बदलाव के लिए सोचा इतिहास से हटकर थोड़ा अपने शहर की पसंद पर फोकस किया जाए, इसलिए भी कि शायद फरुखाबाद नाम भी इतिहास न बन जाए, वैसे फरुखाबाद क की पहचान कई बजह से थी, मेरा शहर मेरी पहचान है तो कहते सुना होगा, लेकिन क्या कभी किसी शहर की पहचान उसके स्वाद से है, सुना है, नहीं, तो ठीक है हम उस स्वाद से आपका परिचे कराते है, जी हाँ, फरुखाबाद की पहचान यहां की मशहूर अगर सुबह के नाश्ते में दालमोट ना हो तो लगता है नाश्ता किया ही नहीं. अब तो इसकी पहचान भारत के लगभग हर बड़े शहर के अलावा अनेकों देशों में मौजूद है. इसका बहुत पुराना इतिहास नहीं है. लेकिन एक नाम है देशराज जो 1922 से दालम बना रहे थे. असल में अंग्रेज गाव गाव लोगों को फ्री चाय पिला रहे थे. शायद चाय का साथ देने के लिए इसका उत्पादन प्रारंब हुआ था. डालमोट अंग्रेजों की सुबह वशाम की चाय का साथ देती थी. लेकिन आज ये हिंदुस्तान के हर शहर मे फरुखाबाद की मशहूर डालमोट की दूकान के बैनर तले बड़ी शान से धडलले से बिक्ती है. सेम का बीज भी अमीरों में अत्यंत पापुला है. कारण है सेम के बीज की कीमत, जो की सीजन पर लगभग हजार रुप्य प्रती किलो तक बिक्ती है. इसे दुनिया के को अपने कोने में पहुचाने का पूरा श्रे फरुखाबाद के साथ एक्सपोर्टर्स को है. ये एक्सपोर्टर जिन जिन देशों में गए वहाँ वहाँ दालमोट, सेम का बीजव गड़बुद अपने साथ ले गए. महंगाय की मार ने दालमोट के व्यापार को हतोत साहित किया है. फिर भी इसके स्वाद ने इसे आज भी जिन्दा रखा हुआ है. देश के लगभग हर बड़े शहर में फरुखाबादी नमकीन की एक्स्लूजिव दूकाने मिल जाएंगी. कुल उतपाद का लगभग 40 प्रतिशत शहर से बाहर सपलाई होता है. इस समय एक नया स् समय घर घर की पसंद बन गया है. सुबह के नाश्ते के तौर पर एक बहुत ही पापुलर डिश है. इसका प्रचार प्रसार भी दालमोट की तरह हो रहा है. पापड़ी का जिक्र अपनी अगली पोस्ट में करेंगे. आज शहर में दालमोट, सेम के बीज, गर्डबुद अनेको नमकीन के मैनुफेक्चर्स तयार हो चुके है. जो देश वर देश के बहर नमकीन सप्लाई करते है. कभी फरुखाबाद की पहचान सिल्क छपाई वर जर्दोजी से थी. लेकिन ये अब अपनी अंतिम सास ले रहे है. डालमोट वर सेम का बीज है. जिसकी बजह से आज भी फरुखाबाद की पहचान बनी हुई है. अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूले. सब्सक्राइब कर दे वसात में लगी घंटी अवश्य दवाएं.